ए लड़का हीरो रजनीकांत, टिकट निकालो। टिकट कहाँ है? टिकट टिकट ना है सर। टिकट नहीं है, कहाँ जा रहा है? जा रहे हैं दीदी कन। दीदी कन जाएगा तो तुम टिकट लेके नहीं जाएगा रे गधा? कैसन बात करते हैं सर, दीदी कन कोई टिकट लेके जाता है? क्या लेके जाता है? दीदी कन जाता है मिठाई लेके, कपड़ा लेके, भगना भगनी का चॉकलेट बिस्कुट लेके, खेल खिलौना लेके। टिकट लेके कौन जाता है सर?